नमस्कार मित्रों, प्रस्तुत कर रहा हूं एक स्वरचित गजल। आप आनंद लीजिए। निगाहे तीर दिल के बीच से होता हुआ निकला। निगाहे तीर दिल के बीच से होता हुआ निकला कि जैसे हल कोई ऊसर जमी जोता हुआ निकला। निगाहे तीर दिल के बीच से होता हुआ निकला कि जैसे हल कोई ऊसर जमी जोता हुआ निकला। यकीनन प्यार का दाना सदा बोता हुआ निकला। यकीनन प्यार का दाना सदा बोता हुआ निकला। मोहब्बत में खोई मैना कोई तोता हुआ निकला। मोहब्बत में कोई दिल जीतने को हारना पड़ता। मोहब्बत में कोई दिल जीतने को हारना पड़ता। वही पाया किनारे को जो सब खोता हुआ निकला। वही पाया किनारे को जो सब खोता हुआ निकला। न आए काम कोई अक्ल न कोई नसीहत ही। न आए काम कोई अक्ल ना कोई नसीहत ही। यहाँ मशहूर गोताखोर ले गोता हुआ निकला। यहाँ मशहूर गोताखोर ले गोता हुआ निकला। बड़ी जिद की बुलाया चांदनी शब में मोहब्बत को। बड़ी जिद की बुलाया चांदनी शब में मोहब्बत को। जगे हम रात भर लेकिन वही सोता हुआ निकला। जगे हम रात भर लेकिन वही सोता हुआ निकला। और ये आखिरी शेर देखें। न करता चापलूसी जो रखे बस काम से मतलब। न करता चापलूसी जो रखे बस काम से मतलब। वो अपने कंधों पर संसार को ढोता हुआ निकला। वो अपने कंधों पर संसार को ढोता हुआ निकला। शुक्रिया।